Good evening, everyone. We are here at the Facebook Live session from Apollo CBCC Cancer Care, Ahmedabad. And today we have with us Dr. Hemant Menghani, who will speak on pediatric cancers. Good evening, doctor, and welcome to you. Good evening and welcome to everyone. Just a brief introduction of Dr. Hemant before we begin this session. Dr. Hemant Menghani is a consultant pediatric hemato-oncology and stem cell transplant at Apollo CBCC Cancer Care, Ahmedabad, a center that provides 24/7 cancer care. Dr. Menghani has multiple years of experience in the field, and his areas of expertise are pediatric leukemias, lymphomas, thalassemia, sickle cell disease, and bone marrow transplant for pediatric blood disorders. He is also a member of various onco groups like American Society of Pediatric Hemato-Oncology, American Academy of Pediatrics, American Society of Oncology, and many more. So Dr. Menghani has a good number of experience with him. Doctor, we welcome you again, and we are really glad that you are here with us to speak about the topic. Thank you. So as we move directly to the questions for today, Doctor, the first question that I'd like to ask you is, can cancer occur in children and young adults? Obviously, they can. Otherwise, I won't be here speaking to you. So that was on a lighter note. Definitely, the awareness about cancers in children is quite less in this society. Cancers do occur in children, but they are significantly less in number, thankfully, than in adults. But that number is still quite a big number. Out of the total cancers seen worldwide, about 4 to 5% of cancers are seen in children, and that is the age younger than 18 years of age. So if you, that is a percentage. Now if you see the total number of cases, more than 3 to 4 lakh cases every year are seen throughout the world, new cases in children with cancers. And out of those, about one-fifth, that is about 50 to 60,000, are just blood cancers in children. And one-sixth of all the worldwide cancers, agar pure world mein 3 to 4 lakh ho rahe hain, to one-sixth of those numbers, they occur in India. So in India also, there is a very significant number of cancers in children every year that we see. And this is every year. So jinko 2 saal, 3 saal pehle hua hoga, and they are still getting their treatment done, that is still another number. So it's quite a significant number, yes. So doctor, we know that there are so many types of cancers. So even in children, do we have many types of cancers? And if yes, what are they? Yes, like everyone is aware about adults, cancers in adult, or unko divide kiya jata hai ki kis location pe cancer ho raha hai. Agar head mein hai, head or neck region mein hai, chest, breast, lungs mein hai, abdomen mein hai, or extremities ya haath ya paon mein hai. So that's the same way that we divide cancers in children. Internal organs ke cancer alag, liver mein kisi ko ye. So we have similarly cancers in children. The most common cancers in children, the number one is the blood cancers. Blood cancers, jinko hum leukemias bolte hain, wo sabse jyada common hai. Uske kai types hote hain. The common types in children, the most common is what we call ALL, acute lymphoblastic leukemia. And then the second one is AML, acute myeloid leukemia. Uske baad humare, jaise blood flow karta hai puri body mein, waise ek lymph fluid hai, jo body ke andar kahi jagah pe flow karta hai. Unke kuch glands bhi hain, jinko lymph nodes bolte hain hum. To jab wo enlarge ho jate hain due to a cancerous process, to unko hum lymphoma bolte hain, lymph nodes ka cancer. To lymphomas are another big thing. Uske baad cancers of kidney, special types of cancers are seen in kidney, jinko Wilms tumor hum bolte hain. Uske baad alag alag organ, brain ke alag cancers hain, muscles ke alag cancers hain, jaise rhabdomyosarcoma, fir kidney ke upar adrenal gland aur uska jo neural structure hai uske alag cancers hain, jisko hum bolte hain neuroblastoma. Bones ke cancers young adults mein bhi kafi milte hain, jaise adolescents aur young adults mein kafi milte hain, jaise osteosarcoma aur Ewing sarcoma. To aise kafi name hain, ye sab name hain,
बट इन जनरल अगर हम देखें तो बॉडी के टाइप के हिसाब से कैंसर्स को हम डिवाइड करते हैं। आईज का कैंसर, रेटिनोब्लास्टोमा, लिवर का कैंसर, हेपेटोब्लास्टोमा, सो सारे ऑर्गन्स के कैंसर चिल्ड्रंस में भी देखने को मिलते हैं। तो डॉक्टर, आपने इतने सारे टाइप्स बताए कैंसर्स के, तो ये जब कैंसर्स डेवलप होते हैं तब वो कुछ सिम्टम्स भी हमें दिखाते होंगे, लेकिन हमें पता है कि बहुत बार हमें बहुत लेट पता चलता है इन सिम्टम्स के बारे में। तो कैन यू जस्ट हेल्प अस विद जो कॉमन सिम्टम्स है थोड़े कॉमन कैंसर्स में, वो कैसे दिखते हैं, उन्हें हम कैसे पहचाने? श्योर श्योर। तो कैंसर्स के सिम्टम्स इस बात पे डिपेंड करते हैं कि किस जगह का कैंसर है। तो हम फोकस करते हैं कि बच्चों में सबसे कॉमन कैंसर्स क्या हैं, ल्यूकीमियाज। तो सबसे ज़्यादा नंबर में वो देखने मिलते हैं, तो पहले सबसे पहले उनसे शुरुआत करते हैं। ल्यूकीमिया मीन्स ब्लड कैंसर। ब्लड कैंसर मीन्स आपके ब्लड के सेल्स कम होंगे या एबनॉर्मल होंगे। तो जब ब्लड के सेल्स कम या एबनॉर्मल होते हैं तो उनके सिम्टम्स या साइंस क्या हैं कि आपको बार बार फीवर आएगा, ऐसा फीवर जिसका आपको कोई कॉज पता नहीं चल रहा है। आप अपने लोकल पीडियाट्रिशियन, अपने लोकल एक्सपर्ट डॉक्टर के पास गए, वो आपको बार बार ट्रीटमेंट दे रहे हैं, एंटीबायोटिक्स एंड फीवर का मैनेजमेंट कर रहे हैं, उसके बाद भी फीवर या तो जा ही नहीं रहा है या जाके कुछ ही टाइम में वापस आ जाता है। तो जब ये है फीवर दैट इज नॉट रेस्पॉन्डिंग एंड इज रिकरिंग, वो एक सिम्टम है। उसके बाद वीक महसूस करना, बहुत थकान महसूस करना, बहुत ज़्यादा सोना, पहले जो बच्चा बहुत एक्टिव था वो कम एक्टिव है, ये सिम्टम है। उसके अलावा अगर प्लेटलेट एक सेल्स होते हैं ब्लड में, वो अगर कम हो जाते हैं तो आपके बॉडी पे ब्रूज रैशेस दिखते हैं, इजी आपको ब्लीडिंग होती है, ये आपके सिम्टम्स हैं। और WBC जो वाइट सेल्स हैं अगर वो कम होते हैं तो आपको बार बार इन्फेक्शन लगता है और आप इन्फेक्शन की रिस्क पे हैं। तो ये एक ल्यूकीमिया के सिम्टम्स हैं। उसके अलावा क्योंकि ये सारे सेल्स हमारे हड्डी के अंदर का हिस्सा जिसको हम बोन मैरो कहते हैं वहाँ से बनते हैं, तो बोन पेन इसका एक सिम्टम है। बोन पेन हमको देखने को मिलता है ल्यूकीमिया के। उसके अलावा बाकी सिम्टम्स में आपको स्वेलिंग देखने को मिलेगी। जैसे मैंने आपको बताया लिम्फ नोड्स होते हैं जो मैंने पहले डिस्कस किया, सो इफ लिम्फ नोड्स का कैंसर है तो वो लिम्फोमा कहलाता है। उसमें आपको बॉडी के कुछ जगह के लिम्फ नोड्स एनलार्ज मिलेंगे। तो पेरेंट्स हमारे पास आते हैं ये बोलते हुए कि यहाँ पे स्वेलिंग है, नीचे स्वेलिंग है, तो वो स्वेलिंग को जब हम एग्जामिन करते हैं तो हमें लिम्फ नोड्स का पता चलता है। उसके बाद अगर हेडेक और वॉमिटिंग और ये है तो ब्रेन ट्यूमर्स का पता चलता है। अगर पेट में कोई गांठ फील हो रही है तो वो एब्डोमिनल ट्यूमर्स का पता चलता है। तो कुछ ऐसे कैंसर्स हैं जिनका घर पे पेरेंट्स इन साइन सिम्टम्स से पहले से थोड़ा अवेयर हो सकते हैं, अवेयर ही हो सकते हैं, क्योंकि उसके बाद एक्चुअली में क्या हम कैंसर के लिए सस्पेक्ट कर रहे हैं अगर ये बात हम सोचते हैं, तो उसके लिए हमें हमारे लोकल डॉक्टर, पीडियाट्रिशियन या एक्सपर्ट फिजिशियन के पास जाना होगा। वो हमें एग्जामिन करेंगे और ज़रूरत होगी तो कुछ टेस्ट रिकमेंड करेंगे। उसके बाद भी हम जो हमारा थोड़ा सस्पिशन है उस पर हम आगे बढ़ सकते हैं कि ये कैंसर ही है या ऐसे सिम्टम्स के को में पाए जाने वाले दूसरे कई बीमारियों में ये सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं, तो क्या वो तो नहीं है। ओके डॉक्टर, पीडियाट्रिक कैंसर के डॉक्टर रिस्क और कॉजेस क्या होते हैं, इसके बारे में थोड़ा बताइए। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ज्यादातर लोगों के मन में ये एक परसेप्शन होता है कि कैंसर से ना कोई बैड हैबिट्स हैं या कुछ हमने जिंदगी में खराब किया है उनसे हो रहा है, जैसे स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, तंबाकू खाना, टोबैको च्यूइंग, तो इन सब से हो रहा है। पर ये सारे जो चीज़ें हैं ये एडल्ट्स के कैंसर से लिंक्ड है और काफ़ी परसेंटेज ऑफ एडल्ट कैंसर्स इस चीज़ से लिंक्ड है कि अगर हमें इन चीज ये हैबिट्स है तो इसके कारण हमारी रिस्क कैंसर्स की ज़्यादा है। जहाँ तक हम पीडियाट्रिक में बात करते हैं तो ज़्यादातर कैंसर्स में हमें कोई रिस्क फैक्टर देखने को नहीं मिलता है। ये बाय लक या बाय चांस आपको हुआ है और इसके अंदर कोई रिस्क फैक्टर नहीं है। बट 5% ऑफ पीडियाट्रिक कैंसर्स ऐसे हैं जो जेनेटिक, हमारे अंदर कोई अगर जीन डिफेक्ट है तो उस जीन डिफेक्ट के कारण हम हायर रिस्क पे हैं कैंसर्स। सो ओनली 5% ऑफ पीडियाट्रिक कैंसर्स में हमें आइडेंटिफाइबल रिस्क फैक्टर मिलता है जिस जेनेटिक कॉजेस, बाकी ज़्यादातर केसेस में हमें कोई रिस्क फैक्टर नहीं मिलता है, अनलाइक एडल्ट कैंसर्स। एडल्ट कैंसर्स में ये बहुत ज़्यादा परसेंटेज में। सो डॉक्टर, हमने अभी कुछ देर पहले सिम्टम्स की बात की, तो समझिए कि हमें कोई सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं। इफ यू फाइंड सम सिम्टम्स, व्हाट आर द ऑप्शंस ऑफ स्क्रीनिंग डिटेक्टिंग कैंसर सो दैट ट्रीटमेंट इज पॉसिबल?
How can screening be made available? सो अगेन स्क्रीनिंग का जो लिंक है वो डायरेक्ट ये है कि किस कैंसर को हम सस्पेक्ट कर रहे हैं. तो अगर ब्लड कैंसर ल्यूकीमिया को सस्पेक्ट कर रहे हैं, हमें बार बार फीवर आ रहे हैं, हमारे बच्चे को बहुत वीकनेस है, बहुत टायर्डनेस है, थोड़ा बॉडी पे ब्रूज दिख रहा है, बोन पेन की कंप्लेन कर रहे हैं, तो हम हमारे लोकल डॉक्टर के पास गए. वो स्क्रीनिंग में सबसे इंपॉर्टेंट स्क्रीनिंग टेस्ट है कि एक होल ब्लड काउंट, CBC भी बोलते हैं, तो CBC होल ब्लड काउंट कराएंगे. उसमें हमारे ब्लड के सारे सेल्स की इंफॉर्मेशन हमें मिल जाती है, उससे हमें पता चल जाता है काफ़ी हद तक. उसके बाद अगर हमें सस्पिशन थोड़ा उसके बाद ज़्यादा है तो हमें ब्लड कैंसर्स के लिए बोन मैरो का टेस्ट करना पड़ता है. बोन मैरो का सैंपल लेके उसे लैब में भेज के उसे एग्जामिन किया जाता है, उससे वो कन्फर्म होता है. उसके अलावा दूसरे कैंसर्स हैं, अगर हम किसी ब्रेन कैंसर को सस्पेक्ट कर रहे हैं और बार बार हेडेक हो रहा है, वॉमिटिंग हो रहा है, इसलिए सस्पिशन है, तो हम अपने लोकल डॉक्टर के पास जाएंगे. हमारी बॉडी ब्रेन का CT स्कैन या MRI स्कैन होगा, उस स्कैन से हमें पता चलता है अंदर कैंसर है कि नहीं, और है तो कहाँ है ब्रेन के अंदर. देन उसका उस सस्पिशन को पूरा करने के लिए उस जगह की हमें बायोप्सी करनी पड़ती है, तो वो एक न्यूरोसर्जन के पास जाके या एक्सपर्ट डॉक्टर के पास जाके उसकी बायोप्सी कराई जाती है. ऐसे ही बॉडी के अलग एरियाज के जब कैंसर होते हैं तो उस जगह का एक्सरे, CT स्कैन या सोनोग्राफी करा के जगह कन्फर्म की जाती है कि कैंसर किस जगह पे है, और अगर है तो अब इसको कन्फर्म करने के लिए इसकी बायोप्सी या सर्जरी कैसे की जाए. कैंसर को सस्पेक्ट करके उसके सस्पिशन को कन्फर्मेशन की तरफ ले जाने के टेस्ट हैं ये एक्सरे, CT स्कैन, सोनोग्राफी, लेकिन कन्फर्म करने के टेस्ट है बायोप्सी. या तो उस कैंसर को पूरा निकाल के उसको एग्जामिन किया जाए या उसकी बायोप्सी ली जाए, उसका सैंपल लैब में भेज के उसको एनालाइज किया जाए कि किस टाइप का कैंसर है. डॉक्टर, एक बहुत कॉमन फैक्ट, एक बहुत बेसिक फैक्ट ये है कि कैंसर स्टेजेस में अकर होता है, तो क्या पीडियाट्रिक कैंसर्स में बच्चों में भी कैंसर स्टेजेस में होते हैं? डेफिनेटली. सो ये बिल्कुल सही क्वेश्चन है आपका. ज़्यादातर कैंसर्स में स्टेजिंग होती है. स्टेजिंग का मतलब क्या है, सबसे पहले ये समझना जरूरी है. स्टेजिंग का मतलब ये है कि कैंसर कहाँ कहाँ फैला हुआ है. तो जब भी ऐसे कैंसर्स की बात करेंगे जो बॉडी में एक जगह से शुरू होते हैं और जब आगे आगे बात बढ़ती है तो वो दूसरी जगह फैलते हैं, तो स्टेजिंग ज़्यादातर पीडियाट्रिक कैंसर में भी लागू होती है. अगर हमें किडनी का कैंसर है पीडियाट्रिक्स में, तो वो अगर अपनी जगह पे है और ज़्यादा आजू बाजू फैला नहीं है तो वो लोअर स्टेज होगा, थोड़ा और फैला है तो स्टेज 2 एंड देन स्टेज 3 एंड स्टेज 4, बहुत दूर तक फैला है तो स्टेज 4. अब ये जो हमारा प्रिंसिपल है स्टेजिंग का, ये अप्लाई होता है उन ट्यूमर में जो ऑर्गन को स्पेसिफिक है, जैसे किडनी का ट्यूमर, लीवर का ट्यूमर, चेस्ट का, लंग्स का, मसल का, इसमें स्टेजिंग डेफिनेटली एक रोल प्ले करता है. अब पीडियाट्रिक में हमने बोला कि सबसे कॉमन जो दो ट्यूमर्स हैं उनमें सबसे कॉमन है ल्यूकीमिया, ब्लड कैंसर. अब ब्लड तो हमारी बॉडी में हर जगह फ्लो करता है, जहाँ पे भी आपके ऑर्गन है वहाँ तक ब्लड सप्लाई है, तो उसमें स्टेजिंग नहीं कहते हम, क्योंकि हम बोलेंगे स्टेजिंग तो कैसे बोलेंगे, इस बॉडी में हर जगह ब्लड फ्लो करता है, तो उसमें हम रिस्क बोलते हैं कि कैंसर हाई रिस्क का है, मिडिल रिस्क का है या लो रिस्क का है, और रिस्क बेस के ऊपर ल्यूकीमियास का हम ट्रीटमेंट करते हैं. दूसरा कॉमन हमने बोला लिम्फोमा. लिम्फोमा को हम बाकी कैंसर्स की तरह स्टेज कर सकते हैं, क्योंकि अगर हमारी स्वेलिंग केवल एक जगह की है तो वो छोटी स्टेज का होगा, 1 या 2 का है, और जैसे जैसे वो आगे फैलता है स्टेज 3 स्टेज 4 होता है. स्टेजिंग और रिस्क का सिग्निफिकेंस क्या है, ये क्यों बनाया गया, इसका सिग्निफिकेंस ये है कि इन जनरल सभी कैंसर्स में अगर लो स्टेज का डिजीज है तो उसका ट्रीटमेंट बेहतर होगा, या तो उसकी सर्जरी बेटर होगी या कीमो बेटर, जो भी उसका ट्रीटमेंट है हम बेहतर तरीके से कर पाएंगे, पेशेंट को उस ट्रीटमेंट से तकलीफ भी कम होगी और हमें सक्सेस या उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे. लेकिन जैसे ही वो चीज़ स्टेज 3 स्टेज 4 हायर स्टेज में बढ़ती है तो ट्रीटमेंट के दौरान पेशेंट को तकलीफ भी ज़्यादा होगी और उसका सक्सेस रेट भी कम होगा. सेम वे ल्यूकीमिया के अंदर, अगर हमारा ल्यूकीमिया लो रिस्क का है तो उसका सक्सेस रेट ज़्यादा, कॉम्प्लिकेशंस कम, और हाई रिस्क का ल्यूकीमिया है तो उसके सक्सेस रेट कम. और कई बार ऐसे ल्यूकीमियास के अंदर हमें स्पेशलाइज्ड प्रोसीजर्स जैसे बोन मैरो और स्टेम सेल ट्रांसप्लांट ये ऑफर करने पड़ते हैं पेशेंट्स को, सो दैट वी कैन इंक्रीज द सक्सेस रेट बाय दी स्पेशलाइज्ड प्रोसीजर्स.
सो डॉक्टर, आफ्टर स्क्रीनिंग, आफ्टर डिटेक्शन, वी ऑल नो दैट कैंसर के अब इलाज पॉसिबल है. पहले मुश्किल था, लेकिन अब बहुत हद तक हम आगे निकल गए हैं और कैंसर का इलाज पॉसिबल है. सो पीडियाट्रिक कैंसर में भी, चिल्ड्रन कैंसर में भी क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल है? सो ये एक क्वेश्चन है और अपने आप में एक मिसकंसेप्शन और मिथ है पीडियाट्रिक कैंसर्स के बारे में। जैसा आपने बोला कि कैंसर्स का इलाज पॉसिबल है, अब ये जो मिथ सारा आया है ना, ये एक जनरल अवेयरनेस अबाउट कैंसर्स और एक फियर अबाउट कैंसर से आया है कि कैंसर से एक फैमिली को, एक समाज को बहुत डर है कि कैंसर्स हो गया मतलब सर्वाइवल होने के चांसेस बहुत ही कम है। ये एडल्ट कैंसर्स में, और जब हम कैंसर्स को अनदेखा करते थे, बहुत लेट डॉक्टर के पास जाते थे और ट्रीटमेंट कराते थे उस समय, और जब हमारे पास मेडिकल एडवांसेस में कैंसर के अगेंस्ट ड्रग्स भी लिमिटेड थी, उस समय का डेटा है। जैसे जैसे हर कुछ सालों में इम्प्रूवमेंट्स आए हैं, सोसाइटी में अवेयरनेस बढ़ी है, पेशेंट्स जल्दी ट्रीटमेंट के लिए राजी हो जाते हैं और ट्रीटमेंट कराते हैं, राइट हेल्प लेते हैं, तो कैंसर्स का ट्रीटमेंट मच मच एडवांस्ड और बेटर हो गया है। फिर भी देखा जाए तो एडल्ट कैंसर्स, क्योंकि एडल्ट में क्या है, यू हैव लिव्ड योर 30, 40, 50 ईयर्स ऑफ योर लाइफ, एंड विद दैट लाइफ एवरी पासिंग डिकेड जब लाइफ का जाता है, 30s से 40s, 40s से 50s, आपकी इम्यूनिटी, जो आज के कोविड टाइम्स में सबको इम्यूनिटी के बारे में पता है, आपकी रोग प्रतिकारक शक्ति वो कम होती जाती है। साथ साथ आप जब एज जिएंगे तो आपको एज रिलेटेड को मॉर्बिडिटीज जैसे हाइपरटेंशन, डायबिटीज और ओबेसिटी और दूसरी बीमारियां भी कई लोगों को है। उसके अलावा बैड हैबिट्स का मैंने ऑलरेडी जिक्र किया, बैड हैबिट्स कई लोगों को है, कई लोग तंबाकू का सेवन करते हैं, कई लोग स्मोकिंग करते हैं, कई उनकी इम्यूनिटी, उनकी टॉलरेबिलिटी कम है, तो सक्सेस रेट कम है। हम पीडियाट्रिक में आए, पीडियाट्रिक में आपकी बॉडी एकदम फ्रेश है, अभी आप कुछ साल से ही आप जन्मे हैं, आपको कोई बैड हैबिट्स नहीं है, ना आप स्मोकिंग करते हैं, ना ड्रिंकिंग करते हैं, आपको कोई एज रिलेटेड कोमॉर्बिडिटीज, डायबिटीज, हाइपरटेंशन ये अभी नहीं है, तो बॉडी की इम्यूनिटी बहुत अच्छी है। बॉडी जो भी ट्रीटमेंट हम देंगे कैंसर का, उसे बहुत अच्छे से टॉलरेट करेगी। तो एक्चुअली एडल्ट से बच्चे कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, सर्जरी बहुत अच्छे से टॉलरेट करते हैं, और ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है जिसके साथ पेरेंट्स, फैमिलीज हमारे पास आते हैं कि सर हमारे बच्चे पे ऐसी बड़ी सर्जरी कैसे होगी, हमारे बच्चे को आप कीमोथेरेपी कैसे देंगे, कैसे टॉलरेट करेंगे। बच्चे एडल्ट्स से बहुत अच्छे से कीमो टॉलरेट करते हैं, सर्जरी टॉलरेट करते हैं। एक वर्ड है जो हम हमारी फील्ड में बहुत यूज़ करते हैं, चिल्ड्रन आर नॉट यंग एडल्ट्स, दे आर टोटली डिफरेंट। बच्चे को जो कैंसर्स हैं उनका ट्रीटमेंट बहुत अच्छे से पॉसिबल है, उनके जो कैंसर्स होते हैं वो बहुत सेंसिटिव होते हैं टू रेडिएशन, टू कीमो एंड टू सर्जरी, और अगर सही टाइम पे उनको ये ट्रीटमेंट ऑफर किया जाए तो दे आर वेरी हाई क्योर रेट्स फॉर कैंसर्स इन चिल्ड्रन, मच बेटर देन सम ऑफ द एडल्ट कैंसर्स। थैंक यू सो मच डॉक्टर, आपने काफ़ी डिटेल में हमें इन क्वेश्चंस के आंसर दिए हैं। नेक्स्ट डॉक्टर, वी हैव सम व्यूअर क्वेश्चंस, जो हमारे व्यूअर्स हैं आज, उन लोगों ने कुछ क्वेश्चंस पूछे, तो हम उनको आंसर करेंगे। सो मिस हिरल शाह पूछते हैं, कैन कैंसर इन यंग अडल्ट बी प्रिवेंटेड? यंग अडल्ट में कैंसर रोका जा सकता है, प्रिवेंट किया जा सकता है? जैसे मैंने थोड़ा सा ब्रीफ डिस्कस किया, जो एडल्ट्स के कुछ कैंसर्स हैं जो इस बात से लिंक्ड हैं कि ये कैंसर्स स्मोकिंग से होंगे, या ये कैंसर्स टोबैको च्यूइंग से होंगे, या कुछ कैंसर्स ऐसे हैं जब हम एक्चुअली उनके स्क्रीनिंग टाइम टू टाइम कराते रहे। एडल्ट में कई ऐसे कैंसर्स हैं, बिग नेम्स आउट ऑफ दोज आर ब्रेस्ट कैंसर, अगर हम सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन और इवन सेल्फ, सबसे बेस्ट सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन है, नहीं तो सुपरवाइज्ड अंडर अ फिजिशियन, अ डॉक्टर, अगर ब्रेस्ट एग्जामिनेशन पीरियोडिकली होता रहे, गाइनेकोलॉजिकल कैंसर्स जिसके अंदर अगर हम गाइनेकोलॉजिकल विजिट्स, पैप स्मियर्स ये टाइमली होते रहें, तो कैंसर्स प्रिवेंटेबल हैं। तो कैंसर्स बहुत सारे हैं, तो जब हम ये क्वेश्चन कहते हैं कि कैन कैंसर इन यंग एडल्ट बी प्रिवेंटेड, द आंसर इज यस, मैनी कैंसर्स इन एडल्ट कैन बी प्रिवेंटेड बट नॉट ऑल।
many cancers can be prevented. Some can be prevented by lifestyle and dietary changes, and some can be prevented by regular and periodic physical checking and following the advice for prevention. Yes. Thank you, Doctor. The next question that we have is from Vipin Gurana. Hello, sir. Do childhood cancers come back again? So childhood cancers फिर से हो सकते हैं क्या? So again, बहुत important question. So सारे cancers, all cancers, whether in childhood or adult, एक small risk रहता है cancer का. The risk varies, अलग-अलग cancer के लिए अलग-अलग होता है. कि कैंसर का ट्रीटमेंट के दौरान या तो वो कैंसर रेस्पॉन्ड नहीं करेंगे ट्रीटमेंट को और हमें सेकंड और थर्ड लाइन ट्रीटमेंट की तरफ जाना पड़ेगा. यहाँ अगर कैंसर ट्रीट हो गए और क्योर हो गया बीमारी, उसके कुछ इयर्स के बाद वो वापस आने की रिस्क है. बट दैट रिस्क इज स्मॉल. कुछ कुछ कैंसर के अंदर ये रिस्क ज़्यादा होती है, बाकी ज़्यादातर कैंसर्स के अंदर ये रिस्क कम होती है. अब कितनी कम होती है ये एवरी कैंसर के लिए अलग है. अगर मैंने जैसे ल्यूकीमिया की बात की, अगर ल्यूकीमिया लो रिस्क का है और उसका अच्छे से इलाज हुआ तो रिलैप्स होने की रिस्क कम है, वापस आने की रिस्क कम है. अगर हाई रिस्क का ल्यूकीमिया का ट्रीटमेंट किया तो रिस्क थोड़ी सी ज़्यादा है. तो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स आंसर है, पर यस, चाइल्डहुड कैंसर्स कैन कम बैक, बट द परसेंटेज इज़ वेरी वेरी स्मॉल. सो वी हैव टू कंसिडर कि आज की तारीख में अगर हम चाहे चाइल्डहुड कैंसर्स को एक ग्रुप की तरह लें तो 80% लॉन्ग टर्म सर्वाइवल है. मीन्स 100 अगर मैं कैंसर्स के चिल्ड्रन को ट्रीट करूंगा तो 80 में ये बीमारी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी. 20% में फिर क्या होगा, या तो वो बीमारी रेस्पॉन्ड नहीं करेगी या रेस्पॉन्ड करने के बाद आगे जाके वापस आएगी. सो ये दोनों का मिला के भी नंबर छोटा है, जबकि ये नंबर एडल्ट कैंसर्स में ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा. थैंक यू सो मच डॉक्टर. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर मिस्टर ध्रुव राजपूत से. व्हाट इज द सक्सेस रेट फॉर यूजिंग बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन टू क्योर थैलेसीमिया? सो बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन जब हम यूज करते हैं तो उसका सक्सेस रेट कितना रहता है? सो बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन पे हमने बहुत डिटेल डिस्कशन नहीं किया, तो मैं थोड़ा टाइम लूंगा इसको समझाने के लिए. सो बोन मैरो या स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन वो प्रोसीजर है जिससे कि हम ऐसी डिसऑर्डर्स, ऐसे कैंसर्स या ऐसे ब्लड के डिसऑर्डर्स लाइक थैलेसीमिया एंड सिकल सेल एंड सब अदर डिसऑर्डर्स, जिनके अंदर हमारा ब्लड या तो डिफेक्टिव बन रहा है या कैंसर आने के कारण एकदम खराब बन रहा है या फिर ब्लड बन ही कम रहा है, जैसे कि एप्लास्टिक एनीमियाज, इनहेरिटेड बोन मैरो फेलियर सिंड्रोम्स, कई कैंसर्स में बीमारी हाई रिस्क की है या वापस आ रही है, ट्रीटमेंट करने के बाद रिलैप्स हुई है, उसके अंदर हम ये ट्रीटमेंट ऑप्शन ऑफर करते हैं. इसमें हम क्या करते हैं कि एक ज़्यादातर के अंदर दो टाइप का होता है ये ऑटोलोगस. कुछ सेलेक्टेड डिसऑर्डर्स के लिए हम ऑटोलोगस करते हैं जिसमें हम खुद के स्टेम सेल्स लेके ये प्रोसेस कर सकते हैं, और दूसरे टाइप का होता है एलोजेनिक, जिसमें हमें एक हेल्दी डोनर चाहिए होता है जिसके हम स्टेम सेल्स को मैच करके देखते हैं और फिर उनके स्टेम सेल्स लेते हैं और उन स्टेम सेल्स को हम ट्रांसप्लांट करते हैं पेशेंट के अंदर, जिससे कि पेशेंट की जो प्राइमरी बीमारी है वो हमेशा के लिए मिट जाए. ठीक है, अब थैलेसीमिया के बारे में जब ये पूछा गया तो थैलेसीमिया एक टाइप का ब्लड डिसऑर्डर है जो बच्चों में देखने को मिलता है, जिनके अंदर उनका खून बराबर बन नहीं रहा है, कम बन रहा है, जल्दी टूट रहा है, तो उनका हीमोग्लोबिन बार बार कम होता रहता है और उन्होंने रिकरेंट बेसिस पे एवरी मंथ एवरी फ्यू वीक्स उनको ट्रांसफ्यूजन लेते रहना पड़ता है. अब जब ट्रांसफ्यूजन बार बार लेते रहना पड़ता है तो उसके कई कॉम्प्लिकेशंस हैं और ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होता है, और इसका आज की तारीख में थैलेसीमिया का ओनली क्योर जो है वो बोन मैरो ट्रांसप्लांट से है. बाकी सारे प्रोसेस से हम इसको अच्छे से मैनेज कर सकते हैं और क्वालिटी ऑफ लाइफ को अच्छा रख सकते हैं, पर जो लॉन्ग टर्म के बाद इनमें कॉम्प्लिकेशंस देखने को. तो बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन अगर थैलेसीमिया में हम करते हैं तो हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है. हमें यंगर एज के बच्चों में करना है, क्योंकि जिनको बहुत ज़्यादा एज हो जाती है उनको बहुत ज़्यादा ट्रांसफ्यूजन्स मिल चुके होते हैं, तो ट्रांसफ्यूजन के अपने काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हैं जिसके कारण ट्रांसप्लांट की रेट थोड़ी कम, सक्सेस रेट थोड़ी कम हो जाती है. तो यंगर चिल्ड्रन में करना है और फुली मैच्ड डोनर, मतलब स्पेशल एक टेस्ट करते हैं हम कॉल्ड HLA टाइपिंग, जिससे पेशेंट और डोनर के बीच की मैचिंग चेक करते हैं. तो अगर वो फुली मैच्ड डोनर लेके करें तो इसके सक्सेस रेट बहुत अच्छे हैं,
अप टू 90-95% सक्सेस रेट है। अगर फुल मैच नहीं होता है या घर के अंदर फुली ब्रदर सिस्टर का फुली मैच नहीं होता है, उनमें बाहर से कहीं से फुल मैच लेना पड़ता है, तो इसके सक्सेस रेट थोड़े कम हो जाते हैं। पर फिर भी यंगर चिल्ड्रन के अंदर थैलेसीमिया को क्योर करने के लिए बोन मैरो ट्रांसप्लांट इज अ वेरी इफेक्टिव ट्रीटमेंट ऑप्शन दैट वी हैव एंड द ओनली ऑप्शन टू क्योर थैलेसीमिया। I cannot hear you, so. Yes, doctor, so the next question is from Jackson, yeah. Mr. Jackson. Is there any other factor that is very important for me to know that can cause cancer except for bad habits? यानी कि क्या ऐसे कोई भी और factor है smoking, alcohol के अलावा जिसका मुझे ध्यान रखना चाहिए जिससे cancer को रोका जा सके? So, ये क्वेश्चन ज़्यादा रेलेवेंट है एडल्ट कैंसर्स के लिए। पीडियाट्रिक कैंसर्स में जैसे मैंने बोला कि 95% ऑफ द कैंसर्स में कोई रिस्क फैक्टर हमें नहीं मिलता है, 5% के अंदर वो रिस्क फैक्टर जेनेटिक रिस्क फैक्टर होता है, तो जीन से रिलेटेड होता है। नाउ एडल्ट कैंसर्स के अंदर अगर ये क्वेश्चन हम थोड़ा आंसर करने की मैं कोशिश करूँ, ऑल्दो मैं पीडियाट्रिक स्पेशलिस्ट हूँ, सो बैड हैबिट्स इज नंबर वन, उन्होंने ऑलरेडी लिखा है। उसके अलावा जो जो रिस्क फैक्टर्स हैं वो कुछ हद तक जेनेटिक रिस्क फैक्टर्स भी हैं, जो एडल्ट में ब्रेस्ट कैंसर में कुछ जेनेटिक म्यूटेशंस होते हैं, दूसरे कुछ कैंसर्स में भी कुछ जेनेटिक म्यूटेशंस होते हैं जो आपको एडल्ट कैंसर्स के लिए हायर रिस्क पे रखते हैं। उसके बाद आई थिंक एक फैक्टर है जो हम बहुत निग्लेक्ट करते हैं, पीरियोडिक एंड सुपरवाइज्ड हेल्थ चेकअप्स को हम निग्लेक्ट करते हैं। अगर हम क्लोज रेगुलर हेल्थ चेकअप्स कराते रहें तो वो रेगुलर हेल्थ चेकअप से भी हम कई कैंसर्स को अर्ली डिटेक्ट या प्रिवेंट कर सकते हैं। प्री कैंसरस कंडीशंस कई कैंसर्स में देखी जाती है जो कैंसर से जस्ट एक स्टेप पहले का स्टेज है, हम कई बार उस स्टेज पे कैंसर्स को पकड़ सकते हैं और कर सकते हैं। तो ये है, कुछ कैंसर्स के लिए अभी वैक्सीन अवेलेबल है तो हमें उन कैंसर्स के लिए वैक्सीन्स का यूज़ करना चाहिए। जैसे HPV वैक्सीन एक है जो सर्वाइकल कैंसर के लिए मार्केटेड है और वेरी सक्सेसफुल है, तो वो यूज़ करें तो हम कुछ कैंसर्स को वैक्सीन से प्रिवेंट कर सकते हैं। So, yes, so the whole जो process है हमें treatment करने का वो इसी goal से करते हैं totally। obviously children के पास अपनी पूरी जिंदगी है, पूरी life है, और treatment के दौरान definitely कभी कभार कुछ complications आ सकते हैं जिनको हम manage करते हैं और families को help करते हैं complications के साथ cope करने के लिए। but treatment के बाद normal life ही हमारा goal है, और अगर ट्रीटमेंट सक्सेसफुल होता है और कैंसर से हम क्योर हो जाते हैं तो यस द लाइफ इज नॉर्मल। कुछ सालों के लिए ट्रीटमेंट के बाद डॉक्टर की सुपरवाइज्ड फॉलोअप जरूरी है, वो इसलिए कि हम अगर कुछ स्मॉल परसेंटेज जो हमने डिस्कस किया उसमें कैंसर वापस आता है तो हम अर्ली डिटेक्ट कर सकें, बाकी जिनमें अदरवाइज कैंसर कभी वापस नहीं आता है दे एंड अप लिविंग अ वेरी वेरी नॉर्मल लाइफ। थैंक यू डॉक्टर। Another question, doctor, is what care can be specifically taken post-treatment by Ms. Pragya? Post-treatment, yani treatment ke baad hum kya care lena chahiye? So, number one, jo post-treatment ki care mein hai, ki kuch treatments, jo obviously chemotherapy se agar karate hain cancers ka treatment, to chemotherapy se aapki immunity down hoti hai. To kuch mahino tak ki immunity down rehti hai, uska dhyan rakhna hai. To kai baar hum diet
डाइट में कुछ चीज़ों की एडवाइस करते हैं, हम कहते हैं कि क्राउडेड प्लेसेस में थोड़ा अवॉइड करें जाने में, और इम्यूनिटी जब तक रिकवर नहीं होती है, जब तक डॉक्टर आपको एडवाइस नहीं कर सकते, तो थोड़ा क्राउडेड और कम्युनिटी की प्लेसेस में थोड़ा कम जाएं। उसके अलावा जो केयर है कि कैंसर के ट्रीटमेंट के बाद, कई बार कैंसर के दौरान कुछ वेट, ट्रीटमेंट के दौरान वेट लॉस होता है, थोड़ा कम खाने की इच्छा होती है, तो उसके बाद डाइट में थोड़ा इम्प्रूव लाएं। उसके अलावा जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट केयर है पोस्ट ट्रीटमेंट, इज रेगुलर फॉलोअप विद द डॉक्टर हु ट्रीटेड यू। और उसका मैंने रिपीटेडली एक्सप्लेन किया है कि पोस्ट ट्रांसप्लांट रेगुलर फॉलोअप से हम एक तो इंश्योर कर सकते हैं कि ट्रीटमेंट के बाद हमें कोई कॉम्प्लिकेशंस ना देखने को मिले ट्रीटमेंट रिलेटेड, और अगर उनकी एडवाइस फॉलो करते हैं तो अगर स्मॉल परसेंटेज में ये कैंसर वापस भी आना होता है, वो बहुत जल्दी पकड़ में आ जाता है, तो हम उसको भी ट्राई करके वापस क्योर कर सकते हैं। थैंक यू डॉक्टर। मिस सोनम पांडे हैज, आर देयर एनी डाइट स्पेसिफिकेशन पोस्ट चाइल्डहुड कैंसर ट्रीटमेंट? सो चाइल्डहुड कैंसर के ट्रीटमेंट के बाद डाइट्स में कुछ देखभाल, कुछ देखरेख? Can you hear me, doctor? डॉक्टर मेघानी, सो डियर व्यूअर्स, मोर ऑर लेस वी वर near the end of the Facebook live session from Apollo CVC Cancer Care, Ahmedabad. And we had with us Dr. Hemant Mingani, who spoke about pediatric cancers. And काफी description में उन्होंने, काफी simple language में उन्होंने हमें ये समझाया कि pediatric cancers क्या होते हैं, उनके symptoms क्या होते हैं, यानी लक्षण क्या होते हैं, और उनके treatments क्या होते हैं। ये सब information के साथ I'm really very sure that हम सबको एक बहुत ही अच्छा अंडरस्टैंडिंग, एक बहुत ही अच्छा समझ मिला होगा कि पीडियाट्रिक कैंसर यानी चाइल्डहुड कैंसर्स क्या होते हैं। अपोलो सीबीसी कैंसर केयर अहमदाबाद में कैंसर केयर के डायग्नोसिस से लेके ट्रीटमेंट, ओके वेलकम बैक डॉक्टर। हेलो, यस यस, यू आर ऑडिबल डॉक्टर। Yes. So can you repeat the question? There was some network issue here. Yes. Yeah, yeah, no problem. So yeah, the question was, yes, I got that. So as I said, okay, most of the times jo cancer treatment ke dauran we give a lot of dietary advice and restrictions, because chemotherapy se kai baar hamare blood ke counts kam ho jate hain, aur kam counts hone ke karan hame what we call a neutropenic diet और फिर जाना पड़ता है, because कई चीजें थोड़ी restricted होती है, तो हम raw food, raw vegetables को खाने को avoid करते हैं, fruits को भी हम कई बार कुछ time के लिए avoid करते हैं, ये कह के कि उन्हें अच्छे से धो के wash करके फिर ही खाना है। पर post treatment ज्यादा restrictions नहीं होते हैं। Post treatment patient can resume back on a completely normal diet with ये बस थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन करते हैं कि बाहर से हो सके, जब तक आपकी इम्यूनिटी अच्छी नहीं है, थोड़े टाइम के लिए इम्यूनिटी डाउन रहेगी, तो आप बाहर से अवॉइड कीजिए, बाकी घर में आप सब कुछ खा सकते। थैंक यू डॉक्टर। सो आई थिंक वी हैव कम टू द एंड ऑफ द व्यूअर क्वेश्चंस डॉक्टर, एंड वी आर रियली ग्लैड दैट वी वर एबल टू टेक दीज मेनी क्वेश्चंस एंड आंसर देम। I would like to thank you at the end of this session for spending your time, doctor. And aapne bahut hi simple language mein, saral bhasha mein,
हम सबको बताया कि पीडियाट्रिक कैंसर क्या होता है, उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, उसका डायग्नोसिस कैसे हो और उसका ट्रीटमेंट कैसे हो। काफी सिंपल था, काफी इलेबरेट था, एंड आई एम श्योर दैट द व्यूअर्स हैव बेनिफिटेड फ्रॉम दिस फेसबुक लाइव सेशन। आई वुड ऑल्सो लाइक टू टेल ऑल आवर व्यूअर्स दैट अपोलो सीबीसी कैंसर केयर अहमदाबाद में पीडियाट्रिक कैंसर्स के लिए एक एक्सपर्ट टीम ऑफ डॉक्टर्स है, जिनमें से डॉक्टर हेमंत मेघानी भी एक हिस्सा है। तो ये टीम काफी अच्छे से डायग्नोसिस से लेके ट्रीटमेंट तक, इवन आफ्टर ट्रीटमेंट का जो केयर होता है, पोस्ट ट्रीटमेंट केयर, उसमें भी अपोलो सीबीएसई हॉस्पिटल काफी सक्षम है। इन डॉक्टर्स की टीम, जिनका एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा है, डॉक्टर हेमंत हिमसेल्फ इज एन एक्सपीरियंस डॉक्टर विद मोर देन 15 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस। सो अपोलो में पीडियाट्रिक कैंसर्स का इलाज अवेलेबल है और अच्छे से अवेलेबल है। कभी भी आपको डाउट हो, सिम्टम्स हमने बताए हैं इस सेशन में, आप प्लीज बिना देरी करें, विदाउट एनी हेजिटेशन, विदाउट एनी डिले, यू मस्ट कंसल्ट योर डॉक्टर एट द अर्लीस्ट। And डॉक्टर I would like to add to this. Absolutely. I mean, the critical point in treatment in cancers, जो सबसे critical चीज है, that is never to hesitate. Once you are diagnosed that if you have a suspicion, be brave and go through the initial workup and treatment as soon as possible. That will make a hell lot of difference between आपकी success rates. तो आपकी सक्सेस रेट इस बात पे डिपेंड करती है ज्यादातर कैंसर्स में कि अगर हम उसे अर्ली डिटेक्ट करके अर्ली पकड़ सकते हैं और अर्ली स्टेज पे अगर हम ट्रीटमेंट शुरू कर सकते हैं तो उसके सक्सेस रेट्स आर मच बेटर। ज्यादातर कैंसर्स में अगर हम फर्स्ट स्टेज वन स्टेज टू पे कैंसर्स को पकड़ सकेंगे तो हम उसे बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दे पाएंगे। लेकिन अगर पेशेंट्स किसी हेजिटेंसी की वजह से, किसी डाउट की वजह से अगर हमारे पास डिले होके आते हैं ट्रीटमेंट के लिए और तब तक ऑलरेडी डिजीज एडवांस है, स्टेज 3 या स्टेज 4 है, तो उसके ट्रीटमेंट थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं। इसके अलावा वी द टीम ऑफ अवर स्पेशलिस्ट, स्पेशली द हिमाटोलॉजी टीम एट अपोलो, दे हैव अ बिग स्पेशलाइजेशन इन बोन मैरो एंड स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन। सो उसके लिए भी अगर किसी डिसऑर्डर्स के लिए अगर पेशेंट्स को रिकमेंड किया गया है तो दे शुड रीच आउट इट फॉर इट। जैसा कि मैंने थैलेसीमिया में बोला, दैट अप्लाइज टू मैनी ऑफ द अदर डिजीजेस, कि अगर अर्ली एज पे सुपरवाइज्ड वे में अगर ट्रांसप्लांट, स्टेम सेल ट्रांसप्लांट का प्रोसेस अगर इनिशिएट किया जाता है तो उसके सक्सेस रेट्स भी काफी ज्यादा है। तो एज इज अ बिग इम्पोर्टेंस, जल्दी ट्रीटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज में। थैंक यू सो मच डॉक्टर, आज का ये फेसबुक लाइव सेशन बहुत ही यूजफुल रहा है, एंड वी विल श्योरली कम अप विद मोर फेसबुक लाइव सेशंस विद मोर डिफरेंट काइंड ऑफ कैंसर्स, इंफॉर्मेशन ऑन ऑन दीज कैंसर्स, एंड वी विल हैव एक्सपर्ट्स लाइक डॉक्टर हेमंत मेघानी टुडे इन द फ्यूचर ऑल्सो। वंस अगेन बिग थैंक यू डॉक्टर हेमंत, एंड थैंक यू टू ऑल आवर व्यूअर्स। सी यू अगेन। Thank you from my side to all the viewers and all the audience who listened gracefully today. Thank you. Thank you, Doctor.